जो शख्स एक दिन और रात में 5 वक्त की फ़र्ज नमाजें अदा करेगा उसे 50 वक्त की नमाजों का सवाब दिया जाए। अल्लाह गोया कि हम अगर एक वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं तो गोया 10 नमाजों का हमें सवाब दिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमा दिया, लोगों के जहन में ये बात बता दी कि अगर मेरे बाद दुनिया में किसी को नबी बनाना ही होता अल्लाह ताला को, तो फरमाते हैं लौ काना बाद नबियु लकाना उमर, फरमाते हैं अगर मेरे बाद किसी को नबी बनाया जाता तो शायद उमर रज़ी अल्लाह ताला को नबी बनाया जाता। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को नबी नहीं बनाया गया कि क़ियामत उस वक्त तक क़ायम नहीं होगी जब तक के 30 बड़े दज्जाल, तादाद भी बता दी अल्लाह के रसूल ने कि 30 बड़े नबुव्वत के झूठे दावे करने वाले जब तक दुनिया में पैदा नहीं होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिर व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाह फला मुज़िल्ला लहु व मन युज़लिल फला हादिया लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجم بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفأعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان بعد نبي لكان عمر تمام قسم کی تعریفیں حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی उसी अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए लायक और ज़ेबा है जो तमाम जहानों का मुरब्बी व पालनहार। दरूद व सलाम नादिल हों तमाम अंबिया अलैहिस्सलात व सलाम पर, खुसूसन मेरे और आपके नबी ताजदार मदीना हज़रत जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मोहतरम हजरात, आप हजरात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात पर खुतबा सुन रहे हैं। आज के खुतबे में इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 17वीं खुसूसियत आपकी खुसूसियत पर इंशाअल्लाह आज खुतबा होगा। और अल्लाह ताला ने जो फजीलतें जो खुसूसियात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरे अंबिया अलैहिस्सलाम को अता फरमाई थी वो अपनी जगह हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ ऐसी खुसूसियतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाई हैं जो इससे पहले अल्लाह ने किसी पैगंबर को किसी रसूल को अल्लाह ने अता नहीं फरमाई। उनमें से एक खुसूसियत है, वो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने
خاتم النبیین بنایا۔ خاتم النبیین کے معنی نبیوں کو ختم کرنے والا سلسلہ۔ جتنے بھی انبیاء علیہ السلام دنیا میں آئے وہ تمام کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم فرما دیا۔ یہ خصوصیت اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی ہے، اور یہ خصوصیت اللہ نے کسی اور پیغمبر کو عطا نہیں فرمائی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں۔ ہم تمام مسلمانوں کو اس پر ایمان اور یقین رکھنا ضروری ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی کوئی پیغمبر آنے والا ہے، تو پھر سمجھ لیجئے کہ وہ مسلمان نہیں ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے آپ کے بارے میں بیان فرما دیا۔ ابھی میں نے سورہ احزاب کی ایک آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی۔ آئیے سب سے پہلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آپ کی یہ خصوصیت ہے، اس پر کچھ دلیلیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلی دلیل، اللہ نے سورہ احزاب کے اندر فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ خاتم النبیین۔ اللہ نے فرمایا کہ محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں۔ کیا فرمایا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنے اولاد ہوئی، وہ چار لڑکیاں تھیں، باقی جو بچے پیدا ہوئے وہ بچپن ہی میں انتقال کر گئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے رسول تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہیں۔ ولکن رسول اللہ، وہ صرف اللہ کے رسول ہیں۔ وخاتم النبیین، اور اللہ نے فرمایا کہ وہ آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خصوصیت ہے کہ اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بنایا، آخری نبی بنایا ہے، اللہ نے اس آیت کریمہ میں اس کو بیان فرما دیا۔ یہ تو ہوا قرآن مجید سے دلیل، اور بھی کئی دلیلیں ہیں لیکن وقت مختصر سا ہے، اس لیے میں احادیث پر روشنی ڈالواتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دیکھیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے مجھے چھ خصوصیات ایسی عطا فرمائی ہیں، اس سے پہلے اللہ نے کسی نبی کو وہ خصوصیت عطا نہیں فرمائی۔ ان میں سے آخری خصوصیت، اللہ کے رسول نے ایک خصوصیت یہ بیان فرمائی کہ اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنایا ہے، اللہ نے تمام انبیاء کا سلسلہ مجھ پر ختم فرما دیا۔ یہ اللہ کے رسول کی خصوصیت ایک دلیل ہو گئی حدیث سے۔ دوسری دلیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایہا الناس، اے لوگوں سنو، کان کھول کر کے اچھی طرح سے سن لو، ایہا الناس میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں ہے۔ یہ امت ہے امت محمدیہ، اب اس کے بعد کوئی اور امت نہیں آئے گی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دو باتیں بیان فرما دی، میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو اچھی طرح سے سمجھانے کے لیے ایک اور مثال بیان فرمائی۔ مثال دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، فرمایا، بخاری کی حدیث ہے کہ کسی نے ایک گھر بنایا، خوبصورت گھر بنایا، بڑا خوبصورت گھر، بڑا شاندار گھر۔ اس گھر کے اندر اس نے ایک اینٹ کی جگہ خالی رکھی، پورا گھر اینٹوں سے بھرا ہوا ہے، اس میں سے ایک اینٹ کی جگہ خالی رکھی گئی۔ لوگ اس گھر کے اندر داخل ہوئے اور اس کی خوبصورتی کی لوگ تعریف کرنے لگے کہ بنانے والی نے کیا خوبصورت گھر بنایا، کیا گھر بنایا۔ لیکن جب لوگوں کی نظر اس اینٹ پر پڑی، اس جگہ پر پڑی جہاں ایک اینٹ خالی رکھی گئی تھی، اس کی جگہ،
तो लोगों ने कहा घर तो इतना खूबसूरत बनाया है, आखिर बनाने वाले ने उस आखिरी ईंट को क्यों नहीं रखा, वो जगह खाली क्यों रखी गई। लोग ये कहने लगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोगों, ये जितनी ईंटें हैं वो पिछले तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम हैं। मिसाल दे रहे हैं अल्लाह के नबी साहब, ये जितनी घर की ईंटें बना रखी गई हैं ये पिछले तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम हैं, और जो आखिरी ईंट की जगह खाली रखी गई है अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो ईंट मैं हूँ। क्या फरमाया? वो ईंट मैं हूँ, अल्लाह ने मुझे दुनिया में नाजिल कर फरमा कर इस पूरे घर को अल्लाह ने मुकम्मल फरमा दिया। ऐ लोगों सुन लो, मैं आखिरी नबी हूँ, अब मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खुसूसियत को लोगों के सामने बयान कर दिया कि मेरी खुसूसियत यह है कि अल्लाह ने मुझे सबसे आखिरी में भेजा है, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया, लौकान बाद नबी लकान उमर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमा दिया, लोगों के जहन में ये बात बता दी कि अगर मेरे बाद दुनिया में किसी को नबी बनाना ही होता अल्लाह ताला को, तो फरमाते हैं लौकान बाद नबी लकान उमर। फरमाते हैं अगर मेरे बाद किसी को नबी बनाया जाता तो शायद उमर रजी अल्लाह ताला को नबी बनाया जाता, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला को नबी नहीं बनाया गया। और फरमाया इन्नी खातमुन नबीयीन, बेशक मैं खातमुन नबीयीन हूँ, वला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी दुनिया में आने वाला नहीं है। अल्लाह ने मेरे बाद नबुव्वत का सिलसिला ख़त्म कर दिया। तो ये तमाम बातें बताने का मकसद ये है कि आप हजरात आपने अपने जहन में रख लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आप नबी बनकर आए हैं, आप खातमुन नबीयीन हैं, इसको जहन में रख लें। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस ये भी बयान फरमा दी, फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मेरे और क़ियामत के दरमियान में उतना ही फासला है जितना कि ये दो उंगलियों के दरमियान में है। आपने इशारा करके बताया सहाबा से कि मेरे और क़ियामत के दरमियान में उतना ही फासला है जितना कि ये दो उंगलियों के दरमियान में तुम देख रहे हो। और फरमाया ये बड़ी उंगली शहादत की उंगली, इन दोनों उंगलियों के दरमियान में कोई उंगली नहीं है। ऐ लोगों सुन लो, ऐसे ही मेरे और क़ियामत के दरमियान में कोई नबी नहीं है। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसालें दे करके इस उम्मत को समझाया ताकि लोगों के जहन में अच्छी तरह बैठ जाए कि मैं आखिरी नबी हूँ, अब मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, उन्हें जीना मरना है तो इसी नबी के नाम पर मरना होगा, इसी नबी के नाम पर जीना होगा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबक पढ़ा दिया। लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डर था। किस बात का? इस बात का डर था कि मेरे बाद कोई ना कोई ऐसा पैदा होगा जो झूठी नबूवत का दावा करेगा, कहेगा कि मैं भी रसूल हूँ। अल्लाह के रसूल को खदशा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डर था कि कोई ना कोई ऐसा पैदा होगा कि जो है, चूँकि अमीर, उसके बाद उसका बेटा अमीर, उसका बेटा, और एक मैं आपको हिकमत बता दूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से जितने भी बेटे पैदा हुए बचपन ही में इंतकाल कर गए, वो बड़े नहीं हुए। उसमें उलमा इकराम लिखते हैं एक बड़ी हिकमत अल्लाह ताला की ये थी कि अगर वो बेटे बड़े हो जाते तो शायद इस उम्मत के लोग अल्लाह के रसूल के बाद उनके बेटों को नबी बना देते। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने बेटे पैदा हुए अल्लाह ने बचपन ही में अल्लाह ने उनको दुनिया से रुख्सत फरमा दी। एक बड़ी हिकमत थी अल्लाह ताला। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग, मेरे बाद कोई ऐसा पैदा हो जाएगा कहेगा कि मैं भी रसूल हूँ, हो सकता है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में पेशींगोई फरमा दी। क्या पेशींगोई फरमाई? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर बयान फरमाते हैं, कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ियामत क़ायम नहीं होगी। अल्लाह के नबी उम्मत को फरमा रहे हैं
लोगों क़ियामत उस वक्त तक क़ायम नहीं होगी जब तक के 30 बड़े दज्जाल, 30 बड़े झूठे नबूवत के दावा करने वाले दुनिया में पैदा नहीं होंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बाज़ खसूसियत मैंने बयान की थी इससे पहले कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कुछ ऐसे खसूसियात दी हैं जिसको पेशीन गोई कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोइयाँ फरमाई थी कि आगे चलकर क़ियामत ऐसे आएगी, आगे चलकर के ऐसा होगा, आगे चलकर के ऐसा होगा। अल्लाह के नबी ने पेशीन गोइयाँ बयान फरमाई थी, तो उन्हीं पेशीन गोइयों में से एक पेशीन गोई अल्लाह के रसूल की ये थी कि क़ियामत उस वक्त तक क़ायम नहीं होगी जब तक के 30 बड़े दज्जाल, तादाद भी बता दी अल्लाह के रसूल ने कि 30 बड़े नबुव्वत के झूठे दावे करने वाले जब तक दुनिया में पैदा नहीं होंगे। और तारीख़ गवाह है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकली हुई एक एक पेशीन गोई आज दुनिया में सच हो रही है, एक एक पेशीन गोई सच हो रही है। नबी ने फरमाया ही था कुछ ही दिनों के बाद एक शख्स ने, मुसैलिबा बिन कज़्ज़ाब, इस शख्स ने नबुव्वत का दावा किया और कहा कि मैं भी अल्लाह का रसूल हूँ। अल्लाह ने नबुव्वत का सिलसिला सिर्फ मोहम्मद पर ख़त्म नहीं फरमाया, नबी के बाद मोहम्मद के बाद मैं भी नबी हूँ। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। उसका नाम था मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब, इसने नबुव्वत का दावा किया और कहा कि मैं भी रसूल हूँ। उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त लिखकर भेजा कि मैं रसूल हूँ, मेरी नबुव्वत को तुमको मारना पड़ेगा। दो आदमियों को ख़त दे करके भेजता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो दो आदमी आए जिन्हें कासिद कहा जाता है, मेहमान समझ लीजिए, या हमारी आज के ज़बान में एम्बेसी का आदमी समझिए, एम्बेसडर समझिए। दो आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने ख़त दिया। अल्लाह के रसूल ने ख़त को पढ़ा, उसके बाद उन दो आदमियों से अल्लाह के रसूल ने पूछा, क्या तुम मुझको अल्लाह का रसूल मानते हो या नहीं मानते हो? उन दोनों ने कहा, अल्लाह के नबी, ऐ मोहम्मद, हम आपको अल्लाह का रसूल नहीं मानते, बल्कि हम मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब को अल्लाह का रसूल मानते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए हैं और बड़ी हिम्मत और जसारत के साथ ये कह रहे हैं कि ऐ मोहम्मद, हम आपको रसूल नहीं मानते, हम अल्लाह का रसूल तो मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब को मानते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाही, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ, अगर तुम मेरे मेहमान ना होते, अगर तुम कासिद ना होते और कासिदों को कत्ल ना करने का कानून ना होता, मेहमानों की इज्जत की जाती है, मेहमानों को कत्ल नहीं किया जाता, अगर चूंकि उस वक्त कानून बना हुआ था, अगर वो कानून ना होता, वल्लाह, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ, मैं तुम दोनों की गर्दनों को उड़ा देता। अल्लाह के नबी के होते हुए, मेरे होते हुए, तुम में से कोई नबुव्वत को नहीं मानता है, अल्लाह के नबी कहते हैं, मैं उसकी गर्दन को उड़ा देता। तुम मेहमान हो इसलिए मैं तुमको छोड़ रहा हूँ। मोहतरम हजरात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक जिंदा रहे, कुछ ही दिनों के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए, वो मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब दुनिया में रहा और लोगों को नबुव्वत का दावा करता रहा, कहा कि मैं रसूल हूँ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मोहम्मद चले गए हैं, तुम मेरी रिसालत को कबूल कर लो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला की खिलाफत का दौर आया, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला जब अमीर बने तो आपने पहले बयान फरमा दिया, कहा कि अबू बकर ज़िंदा हो और नबी की नबुव्वत में कोई डाका डाले, अबू बकर हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। बड़ा तारीखी जुमला बयान फरमाया, कहा अबू बकर ज़िंदा रहे और नबी की नबुव्वत पर कोई चोरी करे और नबी की नबुव्वत पर कोई डाका डाले, अबू बकर हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता। फौरन आपने लश्कर को तैयार किया और खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को क़ियादत सौंपी और 13,000 का लश्कर देकर हजरत अबू खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यमामा की तरफ भेजा। जाओ, यमामा के शख्स ने जो मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब है, उसने रसूल की नबुव्वत का दावा किया है, ये झूठा नबी है, जाओ उससे जिहाद करो, उस वक्त तक वापस ना आना जब तक कि वो दुनिया से ख़त्म ना हो जाए।
हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला 13,000 का लश्कर लेकर यमामा की तरफ निकले और वहाँ से मुसैलिबा बिन कज़्ज़ाब जो झूठा नबी था वो भी लश्कर को 40,000 का लश्कर लेकर के वो भी मैदान यमामा में पहुँच गया और दोनों के दरमियान में जंग होती है। ये बड़ी मशहूर जंग है जिसे जंग यमामा के नाम से तारीख में लिखा गया। दोनों के दरमियान में जंग हुई, एक तरफ 13,000 का लश्कर है और दूसरी तरफ 40,000 का लश्कर है। उस लश्कर में बड़े बड़े सहाबा भी मौजूद थे, उनमें से एक वो सहाबी रसूल वहशी बिन हर्ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। जानते हैं वहशी बिन हर्ब कौन है? ये वही शख्स है जिसने कुफ्र की हालत में अल्लाह के नबी के सबसे चहीते चचा हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया था। वहशी बिन हर्ब इस्लाम की दूसरी जंग जंगे उहद में हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करने वाला, उनके सीने को चाक करने वाला यही शख्स था वहशी बिन हर्ब। लेकिन अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई, इस्लाम के अंदर अब दाखिल हो गए। अब वहशी बिन हर्ब इसी मैदान जंग में खड़े हैं और वो क्या कह रहे हैं सुनिए। वो कहते हैं कि मैंने हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया। उस शहादत का कफारा ये है कि मैं मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब को ख़त्ल कर दूँ। उसका बदला यही है, मैंने एक इस्लाम के मुसलमान को ख़त्ल कर दिया तो उसका कफारा यही है, उसका बदला यही है कि मैं इस झूठे नबी को ख़त्ल कर दूँ। जंग होती है, घुमसान लड़ाई चलती है, अल्लाहु अकबर, कई सहाबा शहीद हो गए। तकरीबन हदीस में तारीख में लिखा गया है कि पूरी नबुवत को आप छान मान लें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जितनी जंगें चली थी उसमें सहाबा के मरने की तादाद 250 पर 9 है। कितने सहाबा? पूरे अल्लाह के रसूल ने जितनी जंगें लड़ी हैं उसमें अल्लाह के लिए, इस्लाम के लिए, नबी के लिए 250 पर 9 सहाबा शहीद हुए। और सिर्फ इसी एक जंग में जिसको ख़तमुन नबीयीन की जंग कहा जाता है, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत पर डाका डालने की जंग कहा जाता है, ऐसे काफिरों के खिलाफ में सहाबा ने जंग लड़ी तो 1200 सहाबा शहीद हुए। पूरी रसूल की ज़िंदगी में 250 सहाबा और सिर्फ यहाँ एक जंग के अंदर 1200 सहाबा ने शहादत को उन्होंने पेश किया। तो वहशी बिन हर्ब उन्हीं लोगों में शरीक थे और वहशी बिन हर्ब ने चूंकि इरादा कर लिया था कि मैं उस वक्त तक खामोश नहीं बैठूंगा जब तक कि इस झूठे नबी को दुनिया से ख़त्म न कर दूं, चुनांचे उन्होंने जंग हुई, वहशी बिन हर्ब को मौका आया, अल्लाह ने उनके इरादे को पूरा फरमाया। अल्लाह ताला जो चाहता है वो करता है, ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह जिसे चाहता है मौका अता फरमाता है। खालिद बिन वलीद की ख्वाहिश थी कि मैं इस शख्स को ख़त्ल कर दूं, लेकिन अल्लाह जिसको ये अता करना चाहता है उसे अता फरमाता है। हजरत वहशी बिन हर्ब रज़ी अल्लाह तआला के सामने मुसैलिमा बिन कज़्ज़ाब आया और उस पर उन्होंने ऐसा वार किया कि वो ज़मीन पर गिर पड़ा और उसी वक्त रुखसत हो गए। तो मैं बताना ये चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई आने वाला नहीं है, लेकिन जब किसी ने नबुव्वत पर डाका डाला तो सहाबा ने उनके साथ जंग भी की है, उनके साथ जिहाद भी किया है। ये सिलसिला अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, मेरे बाद 30 झूठे नबी पैदा होंगे दुनिया में, नबी की पेशीन गोई फरमाई थी। और मसला वहीं पर ख़त्म नहीं हुआ, अब अगर तारीख पढ़ेंगे तो मैं, वक्त नहीं है कि मैं उसे तफसील से बयान करूं, अभी करीब का मैं 100 साल पहले की तारीख में आपके सामने रखता हूं। इस दुनिया के अंदर 1880 पर 8 में, कितने 1880 पर 8 में इसी हिंदुस्तान के एक गांव के जिसको खादियान कहा जाता है उसके एक शख्स ने नबुव्वत का दावा किया। जानते हैं उसका नाम क्या है? ग़ुलाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद खादियानी। उसका नाम है मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद खादियानी। इसने भी नबुव्वत का दावा किया। सबसे पहले उसने कहा कि मैं ईसा अलैहि सलाम हूँ, चूँकि ईसा अलैहि सलाम दुनिया से उठा लिए गए हैं, क़ियामत के करीब आएंगे, तो उसने दावा किया कि मैं ही खुद ईसा हूँ। फिर उसने दूसरा दावा किया कि मैं तमाम अंबिया से अफजल हूँ, जितने अंबिया आए हैं उन तमाम से मैं अफजल हूँ। और तीसरा उसने कहा कि मैं खुद नबी हूँ।
अल्लाह के रसूल के बाद मुझे नबी बनाया गया है, और कहा कि मुझे मानने वाले, और उसने कहा, यहाँ तक कह दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे भी ज़्यादा मैं अफजल हूँ, और मुझे मानने वाले सहाबा से ज़्यादा अफजल हैं। एक एक किस्म का दावा उसने किया, और यहाँ तक उसने दावा किया, कहा कि उसने किताब लिखी जिसका नाम तज़किरा है, किताब का नाम तज़किरा है। उसने कहा कि ये तज़किरा नाम की जो किताब है, जो शख्स इस किताब को पढ़ता है, ये इसका सवाब कुरान के पढ़ने से ज़्यादा अफजल है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मैं ये तारीख़ी बातें आपके सामने बता रहा हूँ ताकि आपको जहन में मालूम हो जाए कि कैसे कैसे दुनिया के अंदर लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुतमे नबूवत पर लोगों ने डाके डाले। तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी, इसने बढ़ चढ़ करके लोगों के सामने नबूवत को पेश किया। कई लोगों ने उसका इनकार किया, लेकिन जिन लोगों ने इनकार किया उसमें पहली सफ में अगर कोई उलमा थे तो जमात अहले हदीस के उलमाए कराम थे। उनमें सबसे पहले जिसने इसके ऊपर, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के ऊपर कुफ्र का फतवा लगाया, तो वो जमात अहले हदीस के आलिम दीन मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाह ताला गरीक रहमत फरमाए, अल्लाह ताला करवट करवट उनको जन्नत नसीब फरमाए। उन्होंने देखा कि इसने नबूवत का दावा किया है, सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फतवा दिया, कहा कि जो नबी की नबूवत पर डाका डाले हमारी नज़र में वो काफिर है, और सब ने उसको मुनाजरे की दावत दी। लेकिन सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी से कहा कि मैं तुझसे मुनाजरा नहीं करूँगा, मैं तुझसे मुबाहला करूँगा। जानते हैं मुबाहला किसे कहते हैं? मुबाहला कहते हैं कि दो आदमी, एक झूठा होगा एक सच्चा होगा, वो कौन झूठा है कौन सच्चा है अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन ये दोनों आदमी मैदान में आएंगे और अल्लाह से दुआ करेंगे, हाथ उठाकर कहेंगे अल्लाह हम में से जो सच्चा है उसको जिंदा रख, और जो झूठा है उस पर तेली लानत फरमा, उसे उसको मौत दे दे, ये बद्दुआ करनी पड़ेगी। तो मौलाना सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह ने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को चैलेंज किया कि मैं तुझसे मुनाजिरा नहीं करूँगा, डिबेट नहीं करूँगा, मैं तुझसे मुबाहला करूँगा, आ हम अल्लाह से मौत मांगते हैं, हम में से जो सच्चा है अल्लाह उसको बाकी रखेगा और जो झूठा है उसके सामने अल्लाह उसको मौत दे देगा। लेकिन ये भाग गया, मुबाहले के लिए नहीं आया। लेकिन तारीख गवाह है, आप देखें 1907 में जब इसने, जब जहां नबूवत का 1880 पर 8 पे इसने नबूवत का दावा किया, तो 1907 में सनाउल्लाह अमरसर रहमतुल्लाह अलैह ने मुबाहले की दावत दी, उन दोनों के दरमियान में मुबाहला हुआ, तारीख गवाह है। आप देखें एक साल 1908 में तकरीबन 13 महीने ही गुजरे थे, अल्लाह ताला की तरफ से करना ऐसा हुआ, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जिसके बारे में ये दुआ की गई थी कि अल्लाह अगर हम में से, दोनों ने दुआ की हम में से जो झूठा है उसे हैज़े की बीमारी में मुब्तला कर दे और उसे मौत दे दे, ये दुआ की गई थी। 13 महीनों के बाद, इस मुबाहले के 13 महीनों के बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी हैज़े की बीमारी में मुब्तला हो गया। हैज़ा किसे कहते हैं? पाखाने कर लेना। तारीख गवाह है, लिखने वालों ने लिखा है कि उसके मुँह से पाखाना निकल जाता। उसने नबूवत का झूठा दावा किया, अल्लाह का अजाब, अल्लाह की लानत उस पर नाजिल हुई, और वो कहाँ मरा? बैतुल खला में जाकर वहीं उसकी मौत हो गई। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तो दोनों ने अल्लाह से लानत मांगी थी कि जो हम में से झूठा है उसे मौत दे दे और सच्चे को उसके बाद मौत दे। आप देखेंगे सनाउल्लाह अमरसरी रहमतुल्लाह अलैह मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के मरने के 40 साल तक ज़िंदा रहे आप, फिर 40 साल के बाद आपको अल्लाह ने मौत अता फरमाई। तो बताना मकसद ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खुसूसियत है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं। और ऐसे जितने भी लोग इसने ऐलान किया, और मैं आपको बता दूं आज भी क़ादियानी ग्रुप दुनिया में मौजूद है, दुनिया में क्या हिंदुस्तान में बहुत से ऐसे शहर हैं जिसमें क़ादियानी लोग जो है फैले हुए हैं। यहाँ कर्नूल में नहीं है, लेकिन कर्नूल डिस्ट्रिक्ट में भी आत्मकुर साइड में कुछ लोग हैं, हैदराबाद में भी कुछ लोग हैं जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी को नबी मानते हैं। नऊज़ बिल्ला, जहाँ कहीं ये लोग मिल जाएं
आप इनके सामने कुरान और हदीस को पेश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा इन तमाम बातों को याद रखने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खातमुन नबीन हैं आपकी खसूसियत है, अल्लाह ताला हमें उस पर ईमान और यकीन रखने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए और मरते दम तक उसी नबी का कलमा, उसी नबी को अपना नबी मानने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अलअज़ीम व नफ़ाना व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन व रहमानुन रब्बुन हलीम।